क्या आपने भी कभी महसूस किया है कि अचानक उठते बैठते या चलते फिरते आपके जोड़ों में भी कभी कभी कट कट की आवाज आती है? तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। यह आवाजें घुटनों में अक्सर आती है और आमतौर पर दर्द नहीं देती। उम्र बढ़ने के साथ साथ हमारे शरीर में भी तमाम तरह की दिक्कतें होने लगती है। उनमें से एक है हड्डियों में से आने वाली कट कट की आवाजें। किसी किसी को आवाजें के साथ साथ जोड़ों में दर्द, सूजन और अकड़न की शिकायत भी रहती है। ऐसी आवाज आने के 3 प्रमुख कारण होते हैं। पहला होता है मांसपेशियों में खिंचाव, दूसरा उम्र बढ़ना और तीसरा गांठियां। अगर समय के साथ इसका इलाज नहीं किया जाए तो ये बीमारी बढ़ती चली जाती है। हालात गंभीर होने से पहले इसका उपाय करने चाहिए। सबसे पहले आप अपनी डाइट में कुछ कैल्शियम की चीजें शामिल करें, जिससे आपकी हड्डियों को मजबूती मिलेगी और आपकी कट कट की आवाज आने की समस्या भी दूर हो जाएगी। सबसे पहले आप अपनी डाइट में मेथी शामिल करें। हर रोज सुबह भीगी हुई मेथी के दाने के सेवन करने से हड्डियों को काफी फायदा पहुंचता है। मेथी में पोटेशियम, मिनरल्स, प्रोटीन, फाइबर, विटामिन सी, आयरन आदि जैसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। इसके लिए आपको रात में आधी चम्मच मेथी दाने को पानी में भिगो देना है। सुबह इस मेथी के दाने को अच्छे से चबा चबा कर खाएं और जिस पानी में इनको भिगो कर रखा था उस पानी को भी पिए। हर रोज ऐसा करने से आपके जोड़ों में से कट कट की आवाज आनी बंद हो जाएगी और आपके शरीर में होने वाले दर्द से भी राहत मिलेगी। रोजाना दूध पिए। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ साथ यह समस्या बढ़ने लगती है, इसलिए शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम की भी जरूरत होती है। दूध में कैल्शियम के साथ साथ क्लोरीन, प्रोटीन, विटामिन डी, विटामिन B12 और पोटेशियम जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो कई शारीरिक और मानसिक परेशानियों को ठीक करने में मदद करते हैं। रोज 1 गिलास दूध में हल्दी डालकर पीने से हड्डियां मजबूत होगी और आपकी हड्डियों में आने वाली कट कट की आवाज भी बंद हो जाएगी। रोजाना गुड़ और चने खाएं। भुने हुए चने के साथ साथ गुड़ का सेवन भी शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। भुने हुए चने में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन जैसे तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दिन में 1 बार गुड़ और भुने हुए चने जरूर खाएं। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी, साथ साथ शरीर में फुर्ती भी आती है और कट कट की आवाज आनी भी बिल्कुल बंद हो जाएगी। पर्याप्त मात्रा में पानी पिए। सबसे पहले तो आपको इन हड्डियों से आती आवाजों को पहचानकर अपने जीवन शैली में ज्यादा से ज्यादा पानी को जोड़ना चाहिए। दरअसल पानी 2 तरीके में काम आता है। पहले तो यह शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है, दूसरा हड्डियों के बीच यह एक नमी पैदा करता है और हवा भरने से रोकता है, जिससे कट कट की आवाज आनी बिल्कुल बंद हो जाती है। इसलिए ज्यादा से ज्यादा पानी पिए या फिर पानी से भरपूर चीजें जैसे तरबूज, खीरा, टमाटर, गाजर, पालक जैसे फ्रूट्स को अपनी डाइट में शामिल करें। रोजाना आधे घंटे एक्सरसाइज करें। कई समस्याओं से बचने का उपाय है एक्सरसाइज करना। एक्सरसाइज से आप हमेशा फ्रेश महसूस करते हैं। इससे आपको नींद भी अच्छी आती है और नींद से जुड़ी सभी परेशानी दूर हो जाती है। एक्सरसाइज करने से हार्ट, लीवर और किडनी भी स्वस्थ रहती हैं। एक्सरसाइज करने से आपके जॉइंट्स हेल्दी रहते हैं और इनमें प्राकृतिक ग्रीस बना रहता है। ये आपकी हड्डियों को हेल्दी बनाए रखने में मदद करती है। रोजाना एक्सरसाइज करने से आपकी हड्डियां मजबूत तो होगी, साथ ही साथ आपके पैरों में आने वाली कट कट की आवाज भी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, यह थी आज की मेरी वीडियो। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें। थैंक यू।